sharing. खतरा। जानलेवा। अरे कमर पे, ओ कमर पे, कमर पे। तो भाइयों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं इंडिया वेडिंग के कुछ फनी सीन्स। अब ऐसे लोग जिन्हें कोई भी नहीं मिलेगी हमारे एक्सपर्ट जैसे, और बहन जो मैं हमारे लिए भाई परी आएगी उड़ी परी। अरे अपने मेट्रोमोली, कौन सी मेट्रोमोली लोली क्या था वो? मेट्रोलोली साइट पे जाके ढूंढ लेंगे। तेरा भाई जब प्रोफाइल डाल रहा है ना अपनी मेट्रोमोली पे, पता है तेरे भाई के पास मेट्रोलोली पे डालता है तेरे भाई को, पता है कैसे कैसे मैसेज आते हैं? कैसी कैसी भाई? तू पढ़ेगा सुना। ये क्या लिखा है? सभी लड़कियां कहीं से मुझे तुम फेसबुक पे अपनी पिक मत डाला करो, मेरे स्मार्टफोन की स्क्रीन लिपस्टिक से खराब हो जाती है भाई। और क्या तेरे भाई को? अरे तेरा भाई 4-5 फोन तो बस खाली लिपस्टिक करने के लिए देता उसको। चले बहन जी, भांग भोसने को छोड़ो, हम अब बताते हैं कि कैसे मेट्रोमोनियल साइट पे अपना मेट्रोलोली साइट पे कैसा अपना वो दिया जाता है बायोडाटा। मेट्रोलोली। Hello, myself Jigna. I'm strict vegetarian from a strict Guju family. I see boy who has been to US of America at least once. I would like a simple quality in him. He should be an expert kite flyer and has a house with terrace to fly kites on Makar Sankranti. भाई मैंने सुना था लड़कियां शादी से पहले घर जायदाद वगैरह लड़का कितना कमाता है ये सब बकचोदिया करती है। ये क्या बोल रही है? इसको खाली पतंग उड़ाने वाला चाहिए। अब इसको हमारे टोमी भी पतंग उड़ाता भाई। उसको बांधे, इसको बोल, इसको मिलाते हैं, टोमी से मिलाएंगे तेरे को, तेरा ब्याह उससे कराएंगे। साबे दिन तू उसके साथ पतंग उड़ाना और खुटे के बंधे रहना। He should be able to cook and he should love Szechuan sauce. He should watch all English films in Hindi dub. ये भाई इसकी मेरे को है ना, ये जो बोल रही है मेरे को सब पसंद आ रहा है भाई, क्योंकि मैं इसकी बात ही पसंद आ रही है भाई। मैं सारी मूवी इंग्लिश देखता हूँ पर डबिंग में देखता हूँ, डब करके। जब मैं इंग्लिश में देखता तेरा भाई, मैं हिंदी में देखता हूँ, काट के देखता, सिर्फ सीन ढूंढता है तेरा भाई। Hello, I'm Miss Rosaline Vegas and I'm looking for a guy who has never been to Vegas. अब ये लड़की बोल रही है कि इसको ऐसा लड़का चाहिए जो वेगस नहीं है वो, मतलब इसके नाम के पीछे वेगस लग गया तो बंदा वेगस ना जाए। चल हम तेरे को पसंद ही नहीं करते, तू निकल अगला दिखाओ। Hello, I am Vinod Kamble. Do not to be mistaken to the great cricketer. Though I am a batter and I have batted on the all type of pitches, flat or grassy. As you can see, I have 3-time winner. अभी थोड़ी देर पहले एक लड़की बोल गई कि इंग्लिश आनी चाहिए, नहीं आनी चाहिए, क्या कह रही थी वो? डबिंग देखना चाहिए, ऐसा कुछ बोल रही थी। ये इंग्लिश में बोला, कुछ समझ में तो आ नहीं रहा। और कहीं से कबाड़ी बाजार से अपने मेडल भी लेके आया। गोल्ड मेडल यहाँ पे लाने का क्या फायदा भाई? अपने यहाँ ये शादी के लिए प्रपोजल लेके आया है या फिर उसको चुनौती देने आएगी तू आजा कंपटीशन करके आया है शादी का। Hello, myself Jwala and my friends say I'm very hot. बदल, फोड़ डाल बहन, फोड़ डाल। जो तेरे को ऐसा बोलता है, जो दोस्तों के सर फोड़ डाल मेरी बात। इसको तो बोल रहा है, मतलब तेरा भाई तो ज्वालामुखी हो गया कभी बिल्कुल। He should be like my favorite dish, uttappa, flat, crunchy, but also sweet. He should like iced tea, cold coffee and ice cream. अरे ये कौन सी डिश के नाम बताएगी? अपने डिश के नाम भी नहीं पता है भाई को। एक डिश का नाम है, याद है? कौन सा? क्या भाई? डिश टीवी। Cool enough to handle me. Mail cool photograph to hotjwala@com. But please write cool in subject line. Thank you. अब तक तो हमने दिखाया है कि ये अपनी डिमांड्स कैसे रखते हैं, लेकिन अब आपको आगे दिखाएंगे शादी वाले दिन कैसी कैसी घटनाएं इंडिया में होती रही है। माला पहना जी, लड़की माला पहना, बेटा माला पहना, लड़की माला पहना।
भाई मेरे हिसाब से लड़की को शादी की खुशी नहीं है, ये पी के आई है ये गम में मरेगी आज। ये पहले तो इसको भाई ना तो इसने माला ढंग से पहनाया और ऊपर से खुद लोटपोट भी हो गई। और दूसरी तरफ ये भाई है, ये शादी को लेके इतने एक्साइटेड है दोनों, इन्हें और लगी हुई है पहले तू पढ़ाया मैं पढ़ाऊं, बहन जो माला तोड़ दी दोनों तो। अब मेरे को ये बताओ, इसको उछलने को बोला किसने? पता अब ये माला पहनने के लिए उछल रही थी ना पहनने के लिए उछल रही थी, करना क्या चाह रही थी? भाई क्यों बेशक उछलने के लिए पहन रही हो ना उछलने के लिए, पर गई तो गई ना। अभी ये भाई देखो, ये शादी वाले दिन स्टंट दिखाना चाह रहा है और ये पीछे कोई ये लौड़ा इसके पीछे भाग रहा है और इसको कुछ नहीं दिखा, ये घोड़े की पूंछ पे रहता है क्या बहन जो। बता रहे ये काम तेरे को बाद में करना था भाई, तो अभी से क्यों कर रहा है ये काम? साले कंट्रोल करके आता घर से थोड़ा। अब इसके बाद देखते हैं हम न्यूली वेड कपल्स साउथ इंडियंस जो अपनी कुछ रस्म निभा रहे हैं। और अब यहाँ पे मेरे हिसाब से इस लड़की को अपना एक्स याद आ गया है, या इसको ये पसंद नहीं आया, या इसको इसका कुछ गुप्त रोग पता चल गया, ये इसने देखो ये क्या कर दिया इसने। अब ये यहाँ पे देखिए, ये विदाई के टाइम पे ये लड़की रो रही है, लड़की की माँ रो रही है, ये तो होता रहता है, लेकिन इसमें ये बहन जो ये गधा ये भी आ जाए। अब देखिए कैसे रोएगा साले। अब यहाँ पे कोई ये समझ में नहीं आ रहा है इंडिया में ये शादियों में हादसे होते हैं या हादसों में शादी हो रही है बहन। चलो आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और भाइयों घंटा भी दबा देना।